हेलो दोस्तों, मैं आप लोग बीच में फिर से एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि खांसी कब आती है और क्यों आती है और किस लिए आती है और इसका निवारण क्या है। यदि आप अभी मेरे चैनल पर नए हो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें और जुड़े वीडियो के एंड तक, ताकि कोई भी बातें आप लोगों से मिस ना हो। और कोई भी दिक्कत हो तो एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। यदि आपको खांसी आ रही है तो आप डॉक्टर की बगैर सलाह से कोई भी चीज़ सेवन ना करें, ताकि कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो। यानी खांसी आने का मेन कारण, यदि आपको कोई ऐसा दिक्कत आ रही है कि कोई खांसी वगैरह प्रॉब्लम, कोई ऐसी दिक्कत आ रही है कि खांसी में बलगम या फिर जुखाम आ जाना, धीरे धीरे ज़्यादा दिन होने, यानी इस्नोफीलिया की भी दिक्कत, उसमें आपको डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें ताकि कोई दिक्कत ना हो। इस वीडियो में एक सिरप का नाम लेने वाला हूं जो एल्कम कंपनी की है और बहुत ही पावरफुल सिरप है, और वह श्वास दमा और जुखाम खांसी यानी कि काली खांसी में बढ़िया काम करती है। नफज एलएस यानी कि नफ एलएफ जो है अब बहुत ही पावरफुल सिरप है। यह एल्कम कंपनी की है और यह शुगर फ्री भी है। इसकी खास बात है कि यह शुगर फ्री है। इस सिरप का सेवन शुगर वाले मरीज भी कर सकते हैं। और साथ में यदि इस सिरप का आप सेवन कर रहे हैं तो आप इस सिरप का सेवन करते समय गर्म पानी का यूज करें, ताकि यह सिरप अच्छा सा अच्छा रिजल्ट दे सके। और साथ में आपको खट्टा मीठा तला भुना यानी कि चावल भी नहीं खाना है, सादा खाने का सेवन करना है। और यदि आप ज़्यादा 10, 15, 20 दिन से खांसी आ रही, महीने, 2 महीने, 4 महीने हो गया है, तो आप डॉक्टर की सलाह से एक बार जांच ज़रूर करवा लें, ताकि आप में कोई दिक्कत ऐसी ना आ जाए जिससे आपको ज़िंदगी भर पछताना पड़े। और डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही काम करें। यदि आपको ऐसी दिक्कत आ रही है, आपके बच्चों में ऐसी कोई दिक्कत आ रही है, तो आप एक बार चेकअप ज़रूर करवा लें। यदि ज़्यादा दिन से खांसी आ रही है और खांसी में बलगम भी आ रहा है तो उसका इलाज ज़रूर करवाएं, ताकि आपको दमा ना बन पाए। यदि एक बार दमा बन गया तो आपको ज़िंदगी भर ठीक नहीं होगा। इसलिए उससे पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें और इस सिरप का सेवन ज़रूर करें। यदि आप अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें और वीडियो को एंड तक देखें।